तो ये देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको बोला था, मिनी ब्लूटूथ स्पीकर को मैं इस वीडियो में रिपेयर करके दिखाऊंगा। देख सकते हैं मैंने इसमें आपको इसकी फुल टेस्टिंग करा के दिखाया। और फ्रेंड्स, इसमें जो रिपेयरिंग मैंने की है ना, वो शायद अभी तक किसी ने यूट्यूब पे नहीं की होगी, इसकी इतनी बड़ी प्रॉब्लम थी। तो फ्रेंड्स, हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको इसको मिनी ब्लूटूथ स्पीकर को रिपेयर करके दिखाऊंगा इसमें। वो भी इसकी जो बड़ी प्रॉब्लम है उसको भी मैं आपको इसमें रिपेयर करके दिखाऊंगा। इसको रिपेयर कैसे किया जाता है, तो सबसे पहले मैं इसको आपको देखिए मोबाइल से कनेक्ट करके दिखाता हूँ ये बजता है या नहीं। तो इसमें मैं आपको इसकी टेस्टिंग करा देता हूँ, नहीं तो आपको बाद में पता चले ये बज रहा था, फिर भी मैंने आपको यहाँ पे दिखाया। तो देखिए सबसे पहले मैं इसको कनेक्ट करके दिखाता हूँ। तो इसका जो नाम है वो एमटी से आता है फ्रेंड्स, देख सकते हैं न्यू न्यू कनेक्ट है। ये देखिए एमटी वाला, इसको एमटी पे मैं इसको कनेक्ट करता हूँ। अब इसके बाद मैं आपको इसमें कोई भी वीडियो या सॉन्ग चला के दिखाता हूँ ये बज रहा है या नहीं। अभी तो ये मुझे भी पता नहीं था यहाँ पे। तो देखिए सबसे पहले मैंने यूट्यूब खोल ली, इसमें मैं अपनी वीडियो चला के दिखा रहा हूँ, देख सकते हैं आप लोग। ये देखिए मेरी वीडियो है, इसको मैं आपको यहाँ पे चला के दिखा रहा हूँ, बट ये बिल्कुल भी बज नहीं रहा, देख सकते हैं आप लोग, बिल्कुल भी नहीं बज रहा, बिल्कुल भी। तो इसमें कोई प्रॉब्लम है इसलिए ये नहीं बज रहा। तो सबसे पहले इसको खोलना है, तो पीछे से बड़े आराम से खुल जाता है। पीछे का जो इसका ढक्कन है वो बड़े आराम से खुल जाता है, देख सकते हैं खुल गया। अभी देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसमें देखिए एक साउंड का जो वायर है वो टूटा हुआ है। बैटरी के तो दोनों जुड़े हैं जब ये ऑन हुआ था, बट साउंड का एक वायर है वो टूटा है। तो देख सकते हैं सबसे पहले इसको ही जोड़ देना है इसमें, जहां पे ये जुड़ा था, देख सकते हैं इसके बगल में ही इसका पॉजिटिव वायर है, वहां पे इसको जोड़ देना है। तो देखिए अभी मैं आपको इसके सामने इसको जोड़ के दिखाता हूँ आपको। ये देखिए यहाँ पे इसको जोड़ना है, बड़े आराम से जोड़ना फ्रेंड्स। अगर आपको जोड़ना नहीं आता तो आप किसी भी मोबाइल शॉप पे चले जाएं, वहां पे जुड़वाए। नहीं तो ये सोल्डरिंग आयरन आपके पास छोटा या पतला वाला है तो आप उसका यूज करें, मोटे वाले का यूज ना करें। क्योंकि उससे अगर आप उसका यूज करेंगे, अगर आपका हाथ सही से बैठता नहीं है ना, तो कोई दूसरी चीज को भी आप निकाल लोगे। इसलिए आप बिल्कुल आराम से ही करना, जैसे मैं करता हूँ, देख सकते हैं आप लोग। देखिए यहाँ पे। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो एक लाइक कर देना, और चैनल पे नया है तो सब्सक्राइब कर देना। और इसके रिलेटेड कोई भी आपको क्यूरी हो कमेंट करके जरूर बताना, जिससे कि मैं आगे उसकी वीडियो लेके आ सकूं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने उसको जोड़ दिया। ये देखिए फ्रेंड्स, इसको अच्छे से जोड़ दिया इसमें। अब इसके बाद मैं फ्रेंड्स आपको इसकी टेस्टिंग करा के दिखाता हूँ। फिर भी ये नहीं बजेगा, क्योंकि इसमें इतनी बड़ी प्रॉब्लम है जो अभी मैंने आपको नहीं बताई है। फिर भी ये नहीं बजेगा, फिर भी मैं आपको इसकी टेस्टिंग करा के दिखाता हूँ। देखिए देख सकते हैं, इसको मैंने लगा दिया। अब इसको मैं पहले आपको दिखाता हूं। तो देखिए इसकी जो साउंड सिस्टम है ना, इसको मैंने बाहर निकाला है। तो देखिए इसमें किसी ने पहले इसको रिपेयर किया था। इसकी जो कॉइल है ना साउंड की, कॉइल का जो वायर है उसको किसी ने छेड़छाड़ की थी, उस वायर को मैं इसको निकाल दिया था, टूट गया था उससे शायद। तो उसी वायर को मैंने देखिए यहाँ पे दोबारा से अच्छे से जोड़ा है, देख सकते हैं आप लोग। यहाँ पे बिल्कुल पतला कॉपर वायर लेके मैंने उस कॉइल में इसको दोबारा से जोड़ा स्पीकर के, क्योंकि ये लोकल मार्केट में स्पीकर आपको कहीं नहीं मिलेगा। इसलिए बड़े आराम से इसका मतलब इसमें सोल्डरिंग करनी है। नहीं तो अगर ये मतलब स्पीकर बिल्कुल खराब हो गया तो फिर ये कहीं पे भी नहीं मिलेगा फ्रेंड्स। इसलिए इसमें बिल्कुल आराम से ही आपको सोल्डरिंग करनी है। ये देखिए वायर मेरे से फिर से टूट गया था स्पीकर का, तो मैं इसको फिर से जोड़ देता हूँ आपके सामने, देख सकते हैं आप लोग। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो एक लाइक कर देना, और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर देना। तो देखिए इसको मैंने बिल्कुल अच्छे से जोड़ दिया है, देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे। अब इसके बाद जो साउंड है इसका, इस साउंड को इसमें देखिए मैं फिर से आपको कनेक्ट करके दिखाता हूँ। तो ये देखिए अभी मैं आपको कनेक्ट करके दिखा रहा हूँ। तो देखिए कनेक्ट हो गया, पर फिर भी अभी ये नहीं बज रहा, क्योंकि फ्रेंड्स इसका जो कॉइल का वायर है मैंने ऊपर से तो इसको जोड़ दिया, बट अंदर से इसका जो वायर है वो नहीं जुड़ा है, इसलिए अभी नहीं बज रहा। देखिए अब मैंने इसको आपके सामने ऊपर से इसको जोड़ दिया, बट अभी अंदर से जो कॉइल का वायर है वो टूटा हुआ है अंदर से, देख सकते हैं आप लोग। अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए, ये देख सकते हैं आप लोग। बाहर से मैंने जोड़ दिया, बट अंदर से इसका अभी भी टूटा है। तो अंदर के लिए आपको एकदम पतला सोल्डर आयरन लेना होगा, सोल्डरिंग आयरन, जिससे कि आप जोड़ सकें। मोटा वाला लो लोगे तो इसकी जो अंदर वो इसके अंदर जो स्पीकर है ना, स्पीकर का जो पेपर वो जल जाएगा। इस वजह से आप लोग मोटा वाला यूज ना करें, पतला वाला यूज करना है आपको। तो मैंने उसको भी अच्छे से जोड़ दिया था, क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा टाइम लगता है, इसलिए मैंने आपको नहीं दिखाया। बट कॉइल को फ्रेंड अगर आप लोग नहीं जोड़ पा रहे हैं तो आप मुझे बता देना, मैं एक शॉर्ट वीडियो डाल दूंगा जिससे कि आप लोग भी जोड़ सकेंगे कैसे। तो देख सकते हैं मैंने सबको फिक्स कर दिया अच्छे से। अब इसके बाद फ्रेंड इसको चिपकाना है इसके अंदर, देखिए इस ढक्कन को। इसको फ्रेंड चिपकाने से पहले आप लोग एक बार जरूर टेस्ट कर लें कि ये बज रहा है या नहीं। मैंने इसमें टेस्ट कर लिया था, इसलिए मैंने इसको लगाया है ढक्कन को, देख सकते हैं। सुपर ग्लू डाल के थोड़ा थोड़ा, जिससे कि ये चिपक जाए अच्छे से। हल्की सी डालना, जिससे कि बाद में अगर कभी आपका खराब हो तो आप निकाल सको इसे। तो इसमें मैंने हल्का सा ही डाला है और कपड़े से इसको साफ कर दिया, जिससे कि ज्यादा सुपर ग्लू यूज ना हो। देख सकते हैं मेरे को हल्के ही से ही डाला था, और ये देखिए बिल्कुल अच्छे से चिपक चुका है, देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से चिपक गया। अब इसके बाद फ्रेंड मैं इसको आपको कनेक्ट करके दिखाता हूँ, चालू करके दिखाता हूँ। तो देखिए कनेक्ट तो है ही, अब मैं इसको आपको दिखा रहा हूँ, देखिए। तो देख सकते हैं कितने अच्छे से ये वर्क कर रहा है, देखिए बिल्कुल अच्छे से बोल रहा है, जैसे बोल रहा हूँ फुल आवाज में। ये देखिए फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, अगर आपकी कोई क्यूरी बच रही हो तो आप मुझे कमेंट कर देना, तो मैं आपको आगे इसका रिप्लाई जरूर दूंगा। और फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, अगर आपकी मतलब अगर आपको कमेंट करके नहीं बताना तो लिंक डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप चैनल और इंस्टाग्राम की, आप वहाँ पे आगे मुझसे कुछ भी पूछ सकते हैं। अगर जैसे अगर आपकी कोई भी क्यूरी बचती है तो इसके रिलेटेड साउंड के,
अगर आपके पास कोई और मिनी ब्लूटूथ स्पीकर या स्पीकर है तो आप उसकी भी मुझे फोटो डाल देना, मैं आगे उसकी वीडियो जरूर लेके आऊँगा। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे कोई सॉन्ग सुना के दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे ट्यून है ये कॉपीराइट, तो देख सकते हैं अच्छे से बिल्कुल वर्क कर रही है। ये देखिए फ्रेंड, और मैरी क्रिसमस आ रहा है, उसी की वजह से मैंने इस वीडियो को बनाया था, क्योंकि मैरी क्रिसमस सब लोग इस तरीके की जो ब्लूटूथ स्पीकर है ना वो ही यूज करते हैं। तो मेरी मैरी क्रिसमस की ढेर सारी शुभकामनाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।